नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शशांक उपाध्याय फ्रॉम इन्फिनिट डेजिग्नेशन चैनल। सो दोस्तों, ये हमारा नया यूट्यूब चैनल है, सो प्लीज़ लाइक इट, शेयर इट एंड सब्सक्राइब इट। सो दोस्तों, आज हम करने जा रहे हैं एक अनबॉक्सिंग और एक देंगे रिव्यू एक कीबोर्ड का, जो है टीवीएस इलेक्ट्रॉनिक्स का भारत। सो दोस्तों, आप जैसे कि आप इसकी देख सकते हैं, इसके अंदर मैकेनिकल कीज़ हैं जो कि लॉन्ग लाइफ देती हैं 550 मिलियन स्ट्रोक्स का, यानी कि लगभग 5 करोड़ के आसपास। स्कल्प्टेड की कैप प्रोफाइल लीस्ट फिगर फैटिग टू ऑपरेट। जी सर, बिल्कुल जो आप सब लोग देख रहे हैं जी, बिल्कुल सही लिखा हुआ है इसमें कि इसमें कुछ ज़्यादा नहीं दबाना, हल्का सा प्रेस करना है, उसी से वो पूरी बटन दबी चली जाएगी। और वियर रेजिस्टेंट की टॉप्स हैं। जी हाँ दोस्तों, और जैसे कि आप देख सकते हैं, इंडियाज़ फेवरेट कीबोर्ड, फेदर टच, पावर इम्पैक्ट, टीवीएस गोल्ड कीबोर्ड। सो इसमें भी लिखा हुआ है टेक्टाइल मैकेनिकल स्विचेस 3.1 और जी इसमें ओएस दिए हुए हैं जो सपोर्ट करते हैं। लाइनक्स का भी है और 1 ईयर वारंटी दी हुई है इसमें। और इसमें कुछ ये भी लिखा हुआ है, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, टीवीएस गोल्ड कीबोर्ड यूज प्रोवन क्लिक टेक्टाइल मैकेनिकल स्विचेस एंड वी आर रेजिस्टेंट की टॉप्स फॉर लॉन्ग लाइफ। जी हाँ दोस्तों, ये बिल्कुल सही है। और आप देख सकते हैं जो इसमें लिखा हुआ है, लिक्विड वगैरह से भी स्पिल प्रूफ है और मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होता है तो आप इसको तुरंत लौटा सकते हैं, कवर्ड हो जाएगा तुरंत ही, आपको दूसरा मिल जाएगा। सो दोस्तों, इसको अब हम खोलते हैं। ये है हमारा नया कीबोर्ड। तो इसकी पैकिंग भी अच्छी खासी दी है। ओहो जी, तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, पहली बात तो ये इसका यूएसबी पोर्ट। जी हाँ दोस्तों, ये 2 पोर्ट में आता है जो आप यूजुअली देखते हैं, और ये यूएसबी जिसको हम PS2 बोलते हैं, और यूएसबी पोर्ट जो आपके पास वेरिएंट है, आपको जो पसंद आए वो ले सकते हैं। सो इसका नाम है टीवीएस गोल्ड भारत, आप देख सकते हैं। और इसकी प्लास्टिक क्वालिटी सुपर, रेजिस्टेंस प्रूफ है, डेफिनेटली शॉक प्रूफ है, अगर नीचे गिर जाए सही प्रूफ है, और यहाँ तक वाटर प्रूफ भी है थोड़ा हद तक। और आप ऐसा करें कि बाल्टी में डुबा के रखें तो ऐसे काम नहीं करेगा। और एक्सटेंडेड मतलब कि शायद इसमें वो 90 डेज ऑफ परचेज, जैसे कि आप देखिए, अच्छी तरह आप देख सकते हैं इसमें। तो आप इसकी प्लास्टिक क्वालिटी, और हाँ दोस्तों, इसकी सबसे खास बात, जो इसकी बटन है वो जर्मन चेरी की टेक्नोलॉजी से बनी हुई है। जी हाँ दोस्तों, इसी बात की वजह से ये सबसे ज़्यादा फेमस इंडियन बेस्ड गोल्ड कह सकते हैं आप, जो सोना है एक तरीके से अपने लोगों के लिए। देखिए आप, मैं बस हल्का सा प्रेस करता हूँ और इसकी साउंड भी सुनिए आप। तो दोस्तों और हाँ, इसमें एक ये बात और है कि जो इसके अंदर ये एंटर वगैरह, वो भी जितने भी अल्फ़ाबेटिकल्स और सिंबल्स और स्पेशल कैरेक्टर्स बने हुए हैं वो लेज़र डिज़ाइंड है। जी हाँ दोस्तों, लाइफ टाइम तक वो रिमूव नहीं होंगे। आप इसको कितना भी घिसते रहिए कुछ नहीं होगा। कैप्स लॉक सब वगैरह दिया हुआ है, इसकी लाइट वगैरह। तो दोस्तों, इसको हम कह सकते हैं कि ये एक सुपर्ब है, और मैं ये रिकमेंड करूँगा उन लोगों के लिए जो जैसे बैंक वगैरह, इंश्योरेंस कंपनी एटसेट्रा, गवर्नमेंट जॉब, जिनको टाइपिंग का काम ज़्यादा है, और क्योंकि जो वो लोग होते हैं वो बिना देखे टाइप करते हैं, तो उसके लिए सबसे बेस्ट है ये। इसकी साउंड भी सबसे बेस्ट है, इसकी बेस्ट क्वालिटी, सुपर्ब रिव्यू है सर, फुल पैसा वसूल। और इसमें ये टॉपअप भी दिए हुए हैं, अच्छे खासे लंबे हैं। इसका वायर भी तो बहुत मजबूत है, अच्छा खासा वायर है इसमें, और देख सकते हैं दोस्तों। अगर आप इसको ऑनलाइन बाय करना चाहते हैं, ठीक है, पर ये थोड़ा महंगा पड़ेगा आपको, 2600-2500 के आसपास। अगर आपको ये सस्ते में चाहिए तो आप मेरे को कमेंट कर दीजिए, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, शॉप का एड्रेस और सब कुछ। ये मेरे को पड़ा था 2000 रुपये का। जी हाँ दोस्तों, और अगर मैं ऑनलाइन ख़रीदता इसको तो ये 2600 कुछ के आसपास मिल रहा था, अमेज़ॉन पर और फ्लिपकार्ट पे भी। सो दोस्तों, मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप इसी को ही ख़रीदें। और इसका पोर्ट तो सुपर भी है, अल्ट्रा फ्लेक्सिबल वाटर क्वालिटी। सो दोस्तों, आपको अगर ये बॉट करना हो तो प्लीज़ मेरे को कमेंट की कर दीजिएगा, मैं आपको लिंक भेज दूंगा इसकी। और इसमें कुछ ये लिखा हुआ भी है,
ओके, टेम्परेचर वगैरह दिया हुआ है, 2.0 शेल्डेड विद हाई स्पीड केबल ड्यूरा कैप, देख सकते हैं बहुत मजबूत है। तो दोस्तों अब हम अलविदा लेते हैं। अगर आपको ये ख़रीदना हो और तो मेरे को कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको इसके लिए लिंक दे दूंगा या फिर एड्रेस बता दूंगा उसका, या फिर डायरेक्टली फ़ोन नंबर भी दे दूंगा। और अगर आप मेरे थ्रू जाएंगे तो आपको थोड़ा बहुत डिस्काउंट और मिल जाएगा, जितना मेरे को मिला है। मेरे को ये 2200-2000 रुपये का पड़ा है। मैंने कुछ सामान और लिया था इसके साथ ही में जो आता है एक्स्ट्रा वो। दोस्तों आप बस इंतज़ार हूँ गेम खेलने का इसमें, गेमिंग दीवानों के लिए सबसे बढ़िया, क्योंकि सबसे बड़ी बात इसमें ये मैकेनिकल है, जर्मन बेस्ड टेक्नोलॉजी है इसमें। चेरी कीज़ जो कि हमें अक्सर जैसे अपना HP वगैरह हो गया, डेल के कीबोर्ड्स आते हैं वो 5000 रुपये से चालू होते हैं ना, तब वो की देते हैं। और ये TVS जो कंपनी है, TVS इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड भारत, जो उनका ये कीबोर्ड है वो हमें सस्ते में एक तरीके से कहते हैं ओरिजिनल है, पर लेकिन तब भी सुपर क्वालिटी है। और हाँ दोस्तों, मैं तो उसको खोल के देख नहीं रहा हूँ, अगर आपको चेक करना चाहते हो तो एक क्लिप आती है, उससे इस बटन को निकालिए, किसी भी बटन को निकालिए, उसके पीछे लेजरली स्मॉल लेटर्स में लिखा होगा चेरी कीज़, जर्मन चेरी कीज़ टेक्नोलॉजी। ओके दोस्तों, तो फिर हम विदा लेते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है, और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।